जय श्री राम दोस्तों। आज बड़ी दुखद घटना है। मेरी छत पर इस मादा बंदरिया का बच्चा मर गया है। कृपया आप ध्यान से देखना। मैं इसी वीडियो में आपको दिखाऊंगा। बंदरिया बहुत ही ज़्यादा उदास है। बंदरों में बहुत दुखद घटना आज मैंने देखी है। ये देखिए किस प्रकार से यह अपने बच्चे को छोड़ नहीं पा रही है। आज 2 दिन हो गए हैं इसके बच्चे को एक्सपायर हुए, उसकी मृत्यु हो गई है, लेकिन ये किसी भी प्रकार से अपने बच्चे को छोड़ नहीं रही है। इसके आसपास सभी बंदरों का झुंड इसकी देखरेख में लगा हुआ है। ये जो बंदरिया है खाना भी बहुत कम खा रही है। सभी बंदर इसके इर्द गिर्द इसके दुख को कम करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए यह जो दूसरा बंदर आया है किस प्रकार से देखेगा। वो आज भी माँ है ना, उसे सूंघ रही है। उसे पता है उसका बच्चा इस दुनिया में नहीं है, लेकिन फिर भी आज भी एक माँ अपने बच्चे को प्यार दे रही है। ये देखिए किस प्रकार उसे सूंघ रही है। दूसरी माँ उसे सहला रही है। मैं आपसे हाथ जोड़कर विनम्र प्रार्थना करता हूँ, यदि आप खाना ना दे पाएँ तो आप मारिए भी मत। हमारी छत पर खाना खाने बंदर आते हैं। मैं देखता हूँ दूसरी छतों से पत्थर फेंके जाते हैं। बोला जाता है कि हमारे कपड़े फाड़ लिए हैं, तोड़ फोड़ कर दिया है। भाई इनका काम है तोड़ फोड़ करना। हालांकि तोड़ फोड़ ये तब करते हैं तब ये भूखे होते हैं, बेजुबान होते हैं। इनका सहारा बनिए। 2 वक्त की रोटी इनको भी चाहिए। देखिए किस प्रकार से एक दूसरी माँ उस मादा बंदरिया का जिसका बच्चा एक्सपायर हुआ है उसके पास जा रही है। जय श्री राम दोस्तों। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर देना। आपके लाइक सब्सक्राइब शेयर से मुझे मोटिवेशन मिलता है। देखिए बेचारी बहुत दुख हो रहा है उसे, रो रही है वो। आपसे जितना बने आप कृपया करके दीजिएगा। इस संसार से कुछ भी साथ नहीं जाता है, सब यहीं छूट जाता है। कोई करोड़ों छोड़ जाता है तो कोई यूं ही चला जाता है। जाना सबको यूं ही है खाली हाथ। क्यों ना हम अपने अच्छे कर्म अपने साथ लेकर जाएं। देख रहे हो किस प्रकार से वो अपने बच्चे को ले जा रही है। बहुत दुख हो रहा है उसे। कृपया वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना दोस्तों। जय श्री राम। वो देखिए किस प्रकार से हमारी छत पर निरंतर प्रतिदिन बंदरों का 2 से 3 झुंड आते हैं। यह अपाहिज बंदर है, किसी का हाथ नहीं है, किसी का पैर नहीं है तो किसी का कान कटा हुआ है। मुझे बहुत खुशी मिलती है इनको खाना खिलाकर। जब जब मेरे से बनता है मैं बाहर जाता हूँ तब भी इनको कुछ ना कुछ देता हूँ, और अपने घर पे जब भी यह आते हैं तो मैं इन्हें कुछ ना कुछ देता हूँ। आप लोगों का भी फ़र्ज़ बनता है, कृपया आप भी दीजिए। किस प्रकार से ये देखिए पानी पी रहा है।
ये मेरा टॉमी शांत बैठा है, इसको पता है, मैंने समझाया है भौंकना नहीं है। सबको भूख लगती है। अब ये थोड़ा गुस्से में आ गया है, लेकिन फिर भी मैंने उसको पानी पीने दिया। जय श्री राम दोस्तों, वीडियो लाइक सब्सक्राइब शेयर करिए।